हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? आई होप यू आर डूइंग वेल एट योर होम. यू आर प्रिपेयरिंग योर सिलेबस इन अ एफिशिएंट मैनर, इन अ गुड मैनर. यू आर डूइंग योर वर्क हार्ड फॉर गेटिंग सक्सेस इन योर मिड टर्म एग्जाम. माय बेस्ट विशेस आर ऑलवेज विद यू. कीप ट्राइंग, कीप डूइंग द हार्ड वर्क. सो स्टूडेंट्स, दिस इज वीरेंद्र, योर कंप्यूटर साइंस टीचर. ओके, एंड right now I am here to give you a very very important session on identifying the computers and the users over a network. How we are going to identify if the computer is a network, okay, or if a computer not being around, and at that time it is very very important to know about your computer. How we are going to communicate, right? How we are going to know about that this computer is the particular location for sending the signals, right? So students, in this session, what things we are going to cover? That is, number one, MAC address. Then after, we will study about IP address. Then after, we'll study about domain name, right? So these things we are going to cover in this session, and these are the things to identify your system, identify your computer which is in network or which is not in network, right? So students, to have a best understanding with me, please come to my laptop to have a entertaining and most interactive session with us, right? So what are you waiting for? Please come to my laptop. Okay students, now we are going to start the next part of computer networking, and in this topic we are going to cover identification of computers and users over the network. It means that किस तरीके से आप किसी कंप्यूटर को पहचानोगे, क्योंकि हर एक कंप्यूटर जब वो नेटवर्क में आएगा तो बिल्कुल अलग हो जाता है. कैसे एक कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर से कम्युनिकेट करता है, ओके, कैसे यूजर कम्युनिकेट करता है ये आपके कंप्यूटर से एक नेटवर्क के अंदर. सो दिस थिंग वी आर गोइंग टू कवर इन दिस पार्ट, राइट? सो विदाउट वेस्टिंग एनी ऑफ द टाइम, लेट्स कम टू द नेक्स्ट स्लाइड. सो स्टूडेंट्स, एज यू नो दैट वंस द नेटवर्क हैज बीन सेटअप, ओके, सो वट एवर द नोड्स आर कनेक्टेड विद दैट नेटवर्क इज गोइंग टू कम्युनिकेट विद द अदर ऑफ द नोड, ओके. So, for having the proper communication with node to node, okay, we require that the each and every node going to identify uniquely. Yes, the particular node is going to identify with uniquely. Okay, so right now there is three ways to identify the nodes. Number one, by using the MAC address. Number two, by using the IP addresses, and number three, by using the domain name. Okay, so first we are going to cover MAC address, then after IP address, then after domain name, right? So let's come to the MAC address. So first of all, we are going to understand what is MAC address. Okay, the full form of MAC, MAC, medium access control. Okay, this is the full form for this, right? In the terms of networks, right? So each NIC means network interface card. Whatever the network interface going to install in the CPU, okay, each NIC universally having a giving a unique address to the particular system, and that unique address given by the manufacturer. Please be remember, MAC address always gives by the manufacturer. And this unique address is assigned by NIC, network interface card, right? So this unique address which is assigned by NIC and created by manufacturer, okay, this is called MAC address. मतलब क्या हुआ कि जब हम कोई सिस्टम लाते हैं उसके सीपीयू के अंदर जो एनआईसी कार्ड लगा हुआ है, वो एनआईसी कार्ड आपका वहां पर क्या है, एक यूनिक एड्रेस लिखा हुआ है. वो यूनिक एड्रेस मैन्युफैक्चरर द्वारा असाइन किया जाता है, राइट?
वो बिल्कुल यूनिक होता है, ओके, उसी एड्रेस को हम कहेंगे मैक एड्रेस, ओके, ऑफ द कार, ओके. इट मीन्स दैट द मशीन विथ एनआईसी, द मशीन यानी कि जिस मशीन में एनआईसी लगा हुआ है कैन बी आइडेंटिफाइड यूनिकली थ्रू इट्स एनआईसी मैक एड्रेस. यानी कि जिस सीपीयू में एनआईसी लगा हुआ है उसे हम इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं उसके मैक एड्रेस से. द मैक एड्रेस ऑफ द एनआईसी इज द परमानेंट एड्रेस, इट डज नॉट चेंज. यानी कि जब सीपीयू में एनआईसी कार्ड इंस्टॉल हो जाएगा, इंस्टॉल होने के बाद जब उसे यूनिक एड्रेस मिल जाएगा, वो यूनिक एड्रेस कभी भी बदल नहीं सकता, परमानेंट होता है वो. और हमेशा मैक एड्रेस जो होता है वो 12 डिजिट के हेक्साडेसिमल नंबर होते हैं, 12 डिजिट हेक्साडेसिमल नंबर, और यू कैन से 48 बिट नंबर्स. अब यहाँ पे हेक्साडेसिमल का क्या मतलब है? हेक्साडेसिमल मतलब ये होता है कि 16 डिजिट उसमें होते हैं, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 के बाद क्या आ जाएगा? ए बी सी डी ई एफ, यहाँ तक, ओके. सबको जब मिलाएंगे हम टोटल 16 डिजिट हमारे काउंट हो जाएंगे. यानी कि ए की जगह यहाँ पर जो होगा वो 10 काउंट होगा, बी की जगह 11, ऐसे, ओके. तो दिस इज कॉल्ड हेक्साडेसिमल. सो व्हेन यू स्टडिंग द कंप्यूटर नंबर सिस्टम देन यू आर एबल टू नो अबाउट हेक्साडेसिमल नंबर. ओके स्टूडेंट्स, नाउ वी आर कमिंग टू द नेक्स्ट स्लाइड टू हैव मोर अबाउट दिस. ओके, नाउ वी आर स्टूडेंट्स, वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट हाउ द मैक एड्रेस रिटन, हाउ द मैक एड्रेस रिटन. As the screen shows that there are two kinds of formats, right? In the first format, only the colon is used in between of MM and SS, and in second format, we are using the hyphen, okay? So right now, as you know that, this first part of the MAC address, right, the first part of, is the one kind of ID number of the adapter. Right, ID number of adapter, which is given by the manufacturer. Okay, means the once the NIC having up one kind of adapter, and that adapter is going to be identified uniquely. Okay, so it's given a particular ID number. Okay, it means that the manufacturer gives that adapter a particular ID number. In the second half. Of the MAC address, this is the one kind of serial number assigned to the adapter, right? Adapter means NIC. Okay, it means that the first half is the one kind of ID number of the adapter, and then in the second part, one kind of serial number given to the adapter, and both is given by the manufacturer only. All right. So let me repeat one more time. The first part is the one kind of ID number, is unique ID is given to adapter, and unique serial number is given to that adapter, right, in the second part. So this is the format of MAC address. Okay, now let's come to the next part. Okay, let me give you one example. As the name says that right now here there is 6 hexadecimal numbers are written here, 6 kind of hexadecimal. The first part is shows that one kind of ID number, and the second part one kind of serial number, right, for the adapter. So prefix indicates that the manufacturer having the ID number for the Intel Corporation, right, and the last 3 indicates that this is the one kind of serial number given by for the adapter is given by the NIC. Okay, for Intel, right? So this is the one example for network interface card, and that is stored in CPU, right? And the each and every CPU having the NIC is going to identify with the MAC address, and this is the format for. Okay, one additional information. Please have a patience. I'm giving one additional information, extra knowledge for you. Okay, when your computer start and you want to know about what the MAC address of your PC, for this
you have to click on start button. There is a small search box written here. In that search box, write ipconfig. ipconfig. ipconfig space. Okay. Then slash all. Okay. If you write ipconfig, you will get the detail. Or you can write ipconfig space slash all. Okay. By using this command, you have the each and every kind of detail. What the IP address is, what the MAC address, each and everything you are able to see on the screen. Okay. Now, students, with this extra knowledge, let's come to the next slide. Now the details about MAC address is already finished. Now it's time to understand what are the IP addresses, what are the definitions. Okay. As the screen shows you three kind of definition. Okay. First, every machine in a network has another unique identification number. Unique identifying number, that is called IP address. It means that when you talk about system that is not a network, then it is called MAC address. Okay, but when it is connected to the network, then it can be identified with the physical, that is the you can say a unique identifier address, that is called IP address. Every machine in a network can be identified by the unique serial number, that is called IP address. Right? Second, an IP address is a group of 4 bytes. 4 bytes means 32 bits. Right? Each of which can be numbered 0 to 25. कहने का मतलब क्या हुआ कि जब आप IP address को देखोगे आप और अगर वो bits की form में लिखा हुआ है, bits की form में, okay, तो वो 4 bytes में लिखा जाएगा, यानी कि total 32 bit होंगे उसमें. ओके okay? उसके अंदर जो नंबर्स लिखे होंगे वो 0 से लेकर 255 नंबर तक कोई भी नंबर हो सकते हैं. जब मैं आपको एग्जांपल शो करूंगा तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा. ओके okay? तो आप डेफिनेशन याद रखिए, आईपी एड्रेस इज द ग्रुप ऑफ 4 बाइट्स व्हिच ओके ईच ऑफ व्हिच कैन बी नंबर्ड फ्रॉम 0 टू 255. लेट्स कम टू द डेफिनेशन नंबर 3. एन आईपी एड्रेस इज द यूनिक 4 हेक्साडेसिमल नंबर्स assigned to each node on a network. यानी कि जो IP है, IP मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल, इंटरनेट प्रोटोकॉल. ये जो चीज आप देख रहे हो, ये 4 डिजिट का हेक्साडेसिमल नंबर भी हो सकता है. 4 डिजिट का हेक्साडेसिमल नंबर बिल्कुल यूनिक होगा ये, और ये उस नोड को मिलेगा जो नेटवर्क में है. ओके, सो दीज आर द 4 काइंड्स ऑफ, these are the definition. Okay, and you, I think you are able to understand also. Okay, and here I just want to explain here what is protocol also. So protocol is nothing but, protocol is the set of rules, okay, set of regulations that going to followed with the each and every manufacturer to assign the IP addresses, right? So protocol is always necessary for, okay, for nodes in a network. Right? Now let's come to the next slide. Okay students, to make easier to remember, यानी कि अगर मैं आपसे बोलूं कि आप ऐसा IP addresses को याद रखिए, okay? So it is very very difficult. It is very very, because if the IP address is written in the form of bits, that is 48 bits, then it is very very difficult to learn. So now it's easy to learn in a decimal format. Learn in a decimal format. You can say dotted decimal number. Okay. So IP address can be remembered if you write in a dotted decimal number. Right. So let's have one example here. 59.177.134.72. Okay, so this is the one kind of example. Okay, right now it is in decimal format, not in binary format. Okay, because if you write in binary format, then you have to write 48 digits, 48 bits here. Right, so in a network, the IP address of machine is used to identify it. Okay, in yani ki jab node aapka network mein hai, jab node aapka network mein hai, to IP address hum pata kar sakte hain. Whereas MAC address is used only when a specific machine is targeted. यानी कि अगर हम किसी
सिस्टम की बात कर रहे हैं जो नेटवर्क में नहीं है तो मैक एड्रेस से पता कर सकते हैं उसके बारे में, या फिर अगर वो नेटवर्क में है तो आईपी एड्रेस से हम पता कर सकते हैं. ओके, नाउ लेट्स टेक एन एग्जांपल हियर. इफ यू वांट टू ब्लॉक अ पीसी, अगर हम किसी पीसी को ब्लॉक करना चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि वो यूज में नहीं है या वो ऐसे ही रखा डंप रखा हुआ ही है. तो इफ आई वांट टू ब्लॉक अ पीसी सो दैट अदर पर्सन कैन नॉट एक्सेस द नेटवर्क रिसोर्सेज, हम उस पीसी को क्यों ब्लॉक करना चाहते हैं? इसलिए ब्लॉक करना चाहते हैं ताकि दूसरा कोई पर्सन उसके रिसोर्सेज को एक्सेस ना कर सके. देन वी यूज मैक एड्रेस नॉट आईपी एड्रेस, बिकॉज आईपी एड्रेस कैन बी चेंज व्हेनेवर इट कनेक्टेड टू द नेटवर्क इन अ. ओके, कहने का मतलब क्या हुआ कि अगर हम किसी पीसी को ब्लॉक करना चाहते हैं जो नेटवर्क में नहीं है तो मैक एड्रेस का यूज करेंगे हम. ओके, हम पीसी को इसलिए ब्लॉक करना चाहते हैं ताकि उसके जो रिसोर्सेज हैं कोई और यूज ना कर सकें. तो अगर हम किसी पर्टिकुलर सिस्टम की बात कर रहे हैं, ठीक है, जो अभी नेटवर्क में नहीं आए हैं अभी, तो उसको उसके लिए मैक एड्रेस का यूज करेंगे. लेकिन अगर वो पीसी नेटवर्क में है और हम ब्लॉक करना चाहते हैं तो आईपी एड्रेस का यूज करेंगे हम. ओके, क्योंकि अब जब आप नेटवर्क में अपने सिस्टम को कनेक्ट करेंगे आईपी एड्रेस भी बदल सकती है. ओके, नाउ ओके स्टूडेंट्स, नाउ आई एम कमिंग टू द नेक्स्ट स्लाइड. नाउ इट्स टाइम टू अंडरस्टैंड व्हाट आर द डिफरेंसेस बिटवीन आईपी एड्रेसेस एंड मैक एड्रेसेस. आईपी एड्रेस एंड मैक एड्रेस, द फर्स्ट डिफरेंस, ऑन अ नेटवर्क आईपी एड्रेस ऑफ द मशीन इज यूज्ड टू आइडेंटिफाई इट. मतलब अगर एक नेटवर्क में आप अपने नोड को कनेक्ट किया है तो आईपी एड्रेस से हम उसको बारे में पता कर सकते हैं, ठीक है. लेकिन अगर वो सिस्टम नेटवर्क पे नहीं है तो मैक एड्रेस का हम यूज कर सकते हैं. नाउ कम टू द सेकंड पॉइंट, द आईपी एड्रेस इज असाइंड बाय द नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर और द इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर. यानी कि व्हेनेवर आई वांट टू असाइन अ आईपी एड्रेस टू द पर्टिकुलर मशीन, ओके, हु इज ऑलरेडी कनेक्टेड इन नेटवर्क, सो इट विल बी गिवन बाय द नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर और नेटवर्क सर्विस प्रोवाइडर. बट इन द मैक एड्रेस ओनली एंड ओनली गिवन बाय द मैन्युफैक्चरर ओनली. लेट्स कम टू द नेक्स्ट स्लाइड. नेक्स्ट डिफरेंस, इफ अ कंप्यूटर इज ट्रांसफर फ्रॉम वन नेटवर्क टू अनदर, इज आईपी एड्रेस गेटिंग चेंज बट मैक एड्रेस रिमेन्स सेम. ओके, मीन्स द ट्रांसफर ऑफ कंप्यूटर इज हैपनिंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, मीन्स वन नेटवर्क टू अनदर, द आईपी एड्रेस मे बी चेंज बट मैक एड्रेस नॉट चेंज. ओके, फ्रॉम द आईपी एड्रेस इट इज वेरी वेरी इजली टू ट्रैक द टेंटेटिव लोकेशन ऑफ द कंप्यूटर. हम आईपी एड्रेस से पता कर सकते हैं उसकी लोकेशन क्या है, ठीक है, लेकिन मैक एड्रेस से हम ये नहीं पता कर सकते हैं कि उसकी लोकेशन क्या हो सकती है. ओके, यानी कि हम ट्रैक कर सकते हैं लेकिन वो आपका सिस्टम नेटवर्क में होना चाहिए, उसकी आईपी एड्रेस से हम पता कर सकते हैं. ओके, नाउ लेट्स कम टू द नेक्स्ट स्लाइड. नाउ इट्स टाइम टू अंडरस्टैंड व्हाट इज डोमेन नेम एंड व्हाट इज डेफिनेशन. ओके स्टूडेंट, एज यू नो दैट व्हेनेवर यू वांट टू कम्युनिकेट विद द कंप्यूटर ऑन द इंटरनेट, ओके, वी आर यूजिंग द आईपी एड्रेसेस. इज इट ट्रू और नॉट? आई एम श्योर यू आर सेइंग ट्रू. ओके, बट इट इज प्रैक्टिकली नॉट पॉसिबल. हम लोग कहते तो हैं कि आईपी एड्रेस की हेल्प से हम कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश करते हैं हम, लेकिन प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है. इट इज नॉट प्रैक्टिकली पॉसिबल फॉर अ पर्सन टू रिमेंबर द आईपी एड्रेस ऑफ द कंप्यूटर्स. ओके, बिल्कुल प्रैक्टिकली पॉसिबल है ही नहीं कि सभी आईपी एड्रेस को याद कर सके हम. इसीलिए यहाँ पर डोमेन नेम का कॉन्सेप्ट आया है, यहाँ पर कि हम यहाँ पर आईपी एड्रेसेस को डोमेन नेम से भी जान सकते हैं हम. ओके, सो व्हाट इज द डेफिनेशन फॉर द डोमेन नेम? इट इज द वन काइंड ऑफ सिस्टम डेवलप्ड. इट इज नेटवर्क. इट इज द वन काइंड ऑफ सिस्टम डेवलप्ड व्हिच असाइन नेम टू द सम कंप्यूटर्स एंड मेंटेन देयर डेटाबेस. ओके, डेटाबेस विद द नेम एंड करस्पॉन्डिंग आई पी एड्रेसेस. दीज नेम्स आर कॉल्ड डोमेन नेम. कहने का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर एक ऐसा सिस्टम डेवलप किया गया है और उस सिस्टम के अंतर्गत क्या हो रहा है, यहाँ पर आपका दो चीजें मेंटेन हो रही हैं. ओके, नंबर वन आईपी एड्रेसेस और सिस्टम का नाम. ये दोनों चीजें एक डेटाबेस में मेंटेन किया जा रहा है.
okay, what are the name of the computer, what are the IP address of the computer, that both the things are going to maintain in a database, right? These names, these corresponding names of the computer is known as domain names, a corresponding name of the servers. It is also called a domain name. So domain name is nothing but it's a one kind of system, okay, in which we are going to assign the particular names to the particular computer. Okay, the names with their corresponding IP address is going to save in a particular database. That names are known as domain name, right? Now let's come to the next slide. Okay, students. Now we are going to take one example here. Some of the domain names like cbsc.nic.in, this is the one example here. indianrailway.gov.in, right? I have given only two examples here. Okay, so domain name are used in the URLs, uniform resource locator. Okay, URL में हम domain name का इस्तेमाल करते हैं to identify the particular web server. यानी कि हम domain name को जब हम URL में use कर देते हैं तो हमें ये पता चल जाता है कि कौन सा web server हमारा use हो रहा है. Okay, कौन सा हमारा internet server हमारा use हो रहा है. Okay, let's take an example. आपका यहाँ एग्जाम्पल लिखा हुआ है http://www.cbsc.nic.in/welcome.html. ओके, ये है. तो यहाँ पर जो डोमेन नेम है वो डोमेन नेम हमारा क्या है, www.cbsc.nic.in. ओके, ये हमारा ओवरऑल डोमेन नेम हो गया. क्लियर? तो यहाँ पर इस एग्जाम्पल से आप समझ गए होंगे कि हम डोमेन नेम को पहचानते कैसे हैं. Okay, let's come to the next slide to give you more about this. Now, domain name is divided into two parts. First part, primary domain name, and second is subdomain name. Primary and subdomain name. Primary is also known as top level domain name. Okay, so I'm taking the example here, http://www.cbsc.nic.in/welcome.html. ओके, यहां पर जो आपका प्राइमरी डोमेन नेम है वो प्राइमरी आपका होगा .in, प्राइमरी आपका है .in. ओके, एनआईसी हमारा क्या है .isc, ये हमारा है सब डोमेन है. यानी कि जो हमारा प्राइमरी डोमेन से जस्ट पहले वो हमारा सब डोमेन होता है. ओके, एंड सीबीएसई इज द सब डोमेन ऑफ द एनआईसी. यानी कि हम राइट से लेफ्ट की तरफ जाएंगे, सबसे पहले .in प्राइमरी डोमेन, उससे जस्ट पहले सब डोमेन. ओके, अब उसके पहले एनआईसी का जो सब डोमेन होगा वो हमारा हो जाएगा सीबीएसई. ओके, सो यहां पर जो प्राइमरी डोमेन होते हैं वो लिमिटेड होते हैं, जो प्राइमरी डोमेन होते हैं वो लिमिटेड है, मतलब उनकी जो काउंटिंग है वो कम होती है. ओके, जैसे यहां पर मैंने पिछली बार एग्जाम्पल दिया .gov.in, तो .in तो हमारा प्राइमरी डोमेन है, लेकिन .gov ये हमारा क्या हो गया, सब डोमेन हो गया. ये इंडियन रेलवे हमारा क्या हो गया, ये हमारा .gov का सब डोमेन हो गया ये. ओके, तो यहां पर जो हमारे प्राइमरी डोमेन से वो हमारे लिमिटेड है यहां पर. ओके, लेट्स कम टू द नेक्स्ट स्लाइड. नाउ अब हम देखते हैं यहां पर कि जो हमारा प्राइमरी डोमेन है, प्राइमरी डोमेन नेम, उसकी जो कैटेगरीज हैं क्या हो सकती हैं, उसकी जो क्या क्या और कैटेगरीज हो सकती हैं. कहने का मतलब, पहले डोमेन नेम आया, डोमेन नेम को फिर हमने दो भागों में डिवाइड कर दिया. ओके, प्राइमरी डोमेन नेम और सब डोमेन नेम. अब हमारा जो प्राइमरी डोमेन नेम है वो फिर से दो भागों में डिवाइड हो गया. एक होता है हमारा जेनरिक डोमेन नेम और दूसरा हमारा होता है कंट्री स्पेसिफिक डोमेन नेम. ये दो तरह के हमारे कैटेगरीज बन गई टॉप लेवल डोमेन की. ये भी दो पार्ट में है. नाउ लेट्स कम टू द नेक्स्ट स्लाइड. ये देखिए जेनरिक डोमेन नेम के क्या क्या हमारे एग्जांपल्स हैं यहाँ पर. .com ये कॉमर्शियल बिजनेस के लिए यूज होता है. .edu एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के लिए. .gov गवर्नमेंट एजेंसीज के लिए. .net नेटवर्क ऑर्गेनाइजेशंस के लिए. .mil मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशंस के लिए. .org ऑर्गेनाइजेशंस नॉन प्रॉफिट के लिए. ओके, ये हमारे जेनरिक डोमेन नेम्स हो गए. ठीक है, जो इसको हम प्राइमरी डोमेन नेम भी कह रहे हैं हम. नाउ लेट्स कम टू द नेक्स्ट स्लाइड टू गिव यू मोर.
अब आपके यहाँ पर आ गया कंट्री स्पेसिफिक डोमेन नेम। तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि प्राइमरी डोमेन जो होता है वो लिमिटेड होते हैं, जैसे डॉट आई एन अगर आपने लिखा तो डॉट आई एन इज नोन एज इंडिया, डॉट ए यू ऑस्ट्रेलिया, डॉट सी ए कैनेडा, डॉट सी एच चाइना, डॉट जे पी जापान, डॉट यू एस यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। ओके, ये हमारे कंट्री स्पेसिफिक हो गई है, तो लिमिटेड होते हैं ये, लेकिन आपके जो सब डोमेन्स हैं वो कई सारे हो सकते हैं वो। ओके, नाउ लेट्स कम टू द नेक्स्ट स्लाइड। अब हम बात करते हैं डीएनएस क्या होता है। डीएनएस डोमेन नेम सिस्टम या डोमेन नेम रेजोल्यूशन। ओके, यहां पर लिखा है डीएनआर, दैट इज डोमेन नेम रेजोल्यूशन, डोमेन नेम रेजोल्यूशन। इसको हम डीएनएस भी कहते हैं, डोमेन नेम सिस्टम भी कहते हैं। ओके, क्या होता है ये डोमेन नेम रेजोल्यूशन? ये इट इज द प्रोसेस ऑफ गेटिंग द करस्पॉन्डिंग आई पी एड्रेस फ्रॉम द डोमेन नेम। मतलब क्या हुआ, जब यहाँ पर अगर हम DNR पता करना चाहते हैं, किसी भी सिस्टम का DNR पता करना चाहते हैं, तो DNR पता करने के लिए हम अगर उस हम डोमेन नेम से आईपी एड्रेस पता कर लें, हम डोमेन नेम से आईपी हम पता कर लें, हम तो वो कहलाएगा आपका डोमेन नेम रेजोल्यूशन। यानी कि हम यहाँ से डोमेन नेम को रिजॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, कैसे, हम उसके आईपी एड्रेस को पता करके। अगर आपने लिखा हुआ है www.cbse.nic.in, ये जो पर्टिकुलर आपका डोमेन नेम है, इस डोमेन से अगर हम आईपी एड्रेस की इस इंटरनेट सर्विस का सर्वर का जो आईपी एड्रेस वो क्या है वो अगर हम पता करते हैं हम, तो वो कहलाएगा डोमेन नेम रेजोल्यूशन, डोमेन नेम रेजोल्यूशन। ओके, नाउ लेट्स कम टू द नेक्स्ट स्लाइड टू हैव द एग्जाम्पल ऑफ डोमेन नेम रेजोल्यूशन। ठीक है, देखिए ध्यान से। आप पहले तो ये एज्यूम करिए कि आपके पास एक यूआरएल है जिसको कि आपने गूगल क्रोम में आपने डाल रखा और उसके बाद खोजने का प्रयास कर रहे हैं आप। नाउ द ब्राउजर फर्स्ट चेक योर कंप्यूटर टू फाइंड इफ द आईपी एड्रेस ऑफ द सर्वर करस्पॉन्डिंग टू डोमेन नेम इज प्रेजेंट। मतलब क्या हुआ, ब्राउजर का काम है सबसे पहले ये पता करे कि क्या उसका आईपी एड्रेस मौजूद है करस्पॉन्डिंग सर्वर के अंतर्गत। ठीक है, जिस वेबसाइट या यूआरएल को आप सर्च कर रहे हैं आप, कि वो जो हमारा वेब सर्वर है उसके अंतर्गत उसका आईपी एड्रेस मौजूद है या नहीं है। जैसे आपने डॉट जी ओ वी का आपने कोई भी यूआरएल आपने डाला, डॉट जी ओ वी से रिलेटेड, तो उसको सबसे पहले वो जो आपका ब्राउजर वो चीज चेक करेगा क्या इस डोमेन नेम के अंतर्गत जो आईपी एड्रेस है उस यूआरएल का क्या वो मौजूद है। इफ दिस एड्रेस इज प्रेजेंट, अगर वो एड्रेस प्रेजेंट है, ठीक है, तो क्या करेगा, तो वो हमारा जो हमारा वेबसाइट है वो कॉन्टेक्ट करेगा करस्पॉन्डिंग सर्वर को और सर्वर रिस्पॉन्स करके उस वेबसाइट को ओपन कर देगा। ओके, सो इफ द एड्रेस इज प्रेजेंट हियर, ओके, द करस्पॉन्डिंग सर्वर इज कॉन्टेक्टेड एंड देन द वेबसाइट ओपन इन योर ब्राउजर। ओके, कि मतलब क्या हुआ, करस्पॉन्डिंग सर्वर जो क्या करेगा, वो एक सिग्नल पास ऑन करेगा और उसके बाद आपकी वेबसाइट खुल जाएगी। लेकिन अगर वो आईपी एड्रेस नहीं है तब, देन द ब्राउजर सेंड द डोमेन नेम टू द स्पेसिफिक सर्वर। यानी कि अब ब्राउजर क्या करेगा, ब्राउजर करेगा जो डोमेन नेम उसके पास है वो स्पेसिफिक सर्वर के पास भेज देगा, जिसको कि हम डोमेन नेम सर्वर बोलते हैं, जिसके पास हर तरह के डोमेन नेम की लिस्ट होगी उसके पास। ओके, उसके आईपी एड्रेस के साथ भेजेगी। अगर वो एड्रेस यानी कि जो इस यूआरएल को आप सर्च कर रहे हैं वो नहीं मिला, तो नहीं मिलने की सूरत में क्या होगा, जो आपका डोमेन नेम है जिसको आप सर्च कर रहे हैं वो पहुंच जाएगा किसके पास, एक सर्वर के पास पहुंचेगा। क्या नाम है सर्वर का, डोमेन नेम सर्वर, और यहाँ पर जो जाएगा तो आईपी एड्रेस के साथ जाएगा। ओके, और जैसे ही आईपी एड्रेस कन्फर्म होगा, ओके, सर्वर उस ब्राउजर से कॉन्टेक्ट करेगा और इमिडिएटली वो वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ओके, तो आपने देखा होगा कभी कभी वेबसाइट जो है खुलने में समय लगता है, तो होता यही है कि डोमेन नेम सर्वर जब उस आईपी एड्रेस को सर्वर के पास पहुंचा देगा तो उसके रिस्पॉन्स टाइम में थोड़ा सा समय लगता है, उस तभी आपका यूआरएल थोड़ा देर में खुलता है ये। ओके, तो इस डोमेन नेम का जो एग्जाम्पल है, मैं एक बार और आपको मैं रिपीट कर देता हूँ। मैं सबसे पहले क्या किया, आपने एक यूआरएल लिया, उसको आपने गूगल क्रोम में चेक किया आपने, तो वहाँ पे हो क्या रहा है, गूगल क्रोम एक ब्राउजर है, गूगल क्रोम ने क्या किया उस डोमेन नेम के आईपी एड्रेस को पहले सर्च किया। ओके,
सर्च कैसे करेगा, सर्वर की हेल्प से, जो भी वेब सर्वर वहाँ पर नियर बाई इंस्टॉल होगा वहाँ से वो चेक करेगा। अगर आईपी एड्रेस मौजूद है तो आपका यहाँ पर तो आपका सर्वर कॉन्टेक्ट करके, सर्वर ब्राउजर से कॉन्टेक्ट करके वेबसाइट को ओपन कर देगा। लेकिन अगर नहीं मौजूद है तो क्या होगा, जो डोमेन नेम है वो आपका पहुँच जाएगा डोमेन नेम सर्वर के पास, और डोमेन नेम सर्वर क्या करेगा, डोमेन नेम सर्वर करेगा जो आईपी एड्रेस आपने दी है वो वहाँ पे चेक होगी। अगर आईपी एड्रेस मौजूद है, ठीक है, या आईपी एड्रेस कंफर्म हो गई है, तो उसके बाद इमीडिएटली सर्वर ब्राउजर को कॉन्टेक्ट करके वेबसाइट ओपन कर देगा ये। ओके, सो दिस इज द वन ऑफ द गुड एग्जाम्पल हियर, ओके, इन द डोमेन नेम, राइट। सो स्टूडेंट्स, लेट्स कम टू द नेक्स्ट स्लाइड। सो स्टूडेंट्स, आई थिंक यू ऑल आर एबल टू अंडरस्टैंड ईच एंड एवरीथिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू टीच हियर। ओके, सो स्टूडेंट, इट्स टाइम टू अंडरस्टैंड व्हाट थिंग्स वी हैव ऑलरेडी कवर्ड हियर। फर्स्ट वी आर गोइंग टू कवर हियर मैक एड्रेसेस, देन आफ्टर यू हैव अंडरस्टैंड अबाउट आईपी एड्रेसेस, देन यू अंडरस्टैंड अबाउट डोमेन नेम। ओके, दीज थ्री थिंग्स वी आर गोइंग टू कवर हियर, ऑलरेडी कवर्ड हियर, राइट। सो इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ डाउट, डोंट हेजिटेट टू आस्क, राइट। ओके, सो स्टूडेंट्स, आई होप यू आर एबल टू अंडरस्टैंड ईच एंड एवरीथिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू टीच हियर। स्टूडेंट्स, राइट नाउ कीप ट्राइंग टू सॉल्व योर क्वेरीज, आस्क योर क्वेरीज टू योर टीचर्स, राइट। डोंट बी हेजिटेट टू आस्क एनी ऑफ द क्वेश्चंस टू योर सब्जेक्ट टीचर। Students, with this, I have a request for you that please subscribe my channel and also please don't forget to press the bell icon so that you can get the notification of my latest videos. Right, students? Keep watching it and keep doing the hard work to get success in your life. Okay, so once again, I just want to say a big thank you to you, a very, very thank you to you. Okay, my best wishes are always with you. Keep watching it, keep trying. Okay, so thanks a lot once again.